अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शान अली और आप देख रहे हैं शान अली टीवी। दोस्तों, ये बात तो आप सभी लोग जानते होंगे कि कोरोना वायरस की वजह से बैतुल्लाह शरीफ के तवाफ़ का जो सिलसिला है वो इंतहाई कम हो गया है। चंद ही लोग अगर तवाफ़ कर भी रहे हैं तो वो वहाँ के ही मुकीम हैं या फिर वहाँ मौजूद हैं। मैं खुदा की कसम खाकर कहता हूँ कि अगर एक शख्स भी बैतुल्लाह का तवाफ़ न करे फिर भी ये तवाफ़ नहीं रुकेगा, क्योंकि ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि जब मुसलमानों को तवाफ़ करने से रोका जाए या फिर एक शख्स भी तवाफ़ न कर सके तो तब फरिश्ते, जिन्नात, परिंदे और दीगर मखलूकात खुदा के घर का तवाफ़ करेंगे, लेकिन तवाफ़ रुकेगा नहीं। ऐसा ही एक मौजज़ा चंद रोज़ कबल बैतुल्लाह की मुबारक फ़िज़ाओं में देखने को मिला कि जहाँ वायरस की वजह से बैतुल्लाह के तवाफ़ को महदूद कर दिया गया, मकामी लोगों के अलावा दुनिया भर के तमाम मुसलमानों के इंदराज को बंद कर दिया गया। वहीं दूसरी जानिब एक ऐसा खूबसूरत और हसीन नज़ारा देखने को मिला जिसे देखकर तमाम मुसलमानों के दिल में खुदा की मोहब्बत जगमगा उठी। वो मौजज़ा और नज़ारा कबूतरों का काबतुल्लाह को तवाफ़ करना था, जिसे देखकर तमाम तर लोग ये सोचने पर मजबूर हो गए कि हमसे अच्छे तो ये परिंदे हैं जो बिना किसी खौफ और डर के खुदा के घर का तवाफ़ कर रहे हैं। कुछ अहबाब ये बात कहते हुए नजर आते हैं कि बैतुल्लाह के इर्द गिर्द कबूतर हर दफ़ा चक्कर लगाते हुए नजर आते हैं, ताहम इस वीडियो में ऐसी क्या खास बात है। तो उन दोस्तों को अर्ज करते चलें कि कबूतरों का शुमार दुनिया के उन परिंदों में होता है जिनको रात के वक्त कुछ भी नज़र नहीं आता, जिसकी वजह से वो रात के वक्त परवाज नहीं करते सिवाय इसके कि अगर कोई उन्हें तंग न करे या फिर किसी चीज़ से वो डर जाएं। अब इस वीडियो में जो आप मंजर देख रहे हैं, इसे आप मौजज़ा कहिए, करामत कहिए या फिर खुदा की कुदरत कहिए कि दिखाई देने वाले मनाजिर में रात के वक्त काबतुल्लाह के इर्द गिर्द कबूतरों का इस तरह गोल चक्कर लगाना या तवाफ़ करना, ये खुदा और उसके रसूल की तरफ से हमारे लिए एक अहम पैगाम है कि ये वो मकाम है कि जहाँ जाकर लोगों के दुख दर्द दूर होते हैं, ना कि बीमारी का खतरा होता है ना वायरस का, बल्कि इस मकाम से लोगों को शिफा मिलती है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सुबहान अल्लाह लिखकर कमेंट करें और इस वीडियो को इतना शेयर करें जितनी आपके दिल में खुदा और उसके रसूल की मोहब्बत है। फी अमानिल्लाह।